अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपको बताने वाली हूँ छींक के आदाब। नंबर 1, छींक आने पर हाथ या कपड़े से चेहरे को ढक लेना। नंबर 2, छींक की आवाज़ दबा लेना। नंबर 3, छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना। नंबर 4, सुनने वाले का यरहमुकुल्लाह कहकर छींक वाले को दुआ देना। नंबर 5, छींक वाला ये दुआ यहदिकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम पढ़ना। और एक ख़ास बात, अगर किसी को ज़ुकाम की वजह से बार बार छींक आए तो हर मर्तबा यरहमुकुल्लाह कहना ज़रूरी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।